ग्राम पंचायत उनाव बालाजी में पहुज नदी पर रपटा न होने से उनाव के लोगों को बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। नदी की दूसरी ओर भी बस्ती है जहां से बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए नदी पार कर आते हैं, तो वहीं ग्रामीण अपनी दैनिक सामग्री के लिए भी नदी में से ही निकल कर आते हैं। खास बात तो यह है कि 5000 की आबादी वाले गांव में मुक्तिधाम नदी के उस पार है। वहां तक जाने के लिए सबको नदी में से निकालना पड़ता है। अगर बारिश का मौसम हुआ तो समस्या और भी अधिक बढ़ जाती है। पहुज नदी पर रपटा की मांग काफी समय से चल रही है, लेकिन प्रशासन है कि सुनने का नाम नहीं ले रहा। घाटी से हम यहाँ नागरिकों को ये परेशानी है कि नदी पहले पार जाने में बहुत कठिनाई होती है क्योंकि पानी ज़्यादा है। और श्रीमान सांसद भगीरथ जी के द्वारा ग्राम उनाव गोद दिया गया ग्राम है, अभी तक इसका कोई उपचार नहीं हो रहा है। और श्रीमान जी श्री डॉक्टर श्री नवोत्तर मिश्रा जी द्वारा घोषणा भी की गई थी कि यह इसका रपटा जल्दी से जल्दी बनवा दिया जाएगा। अभी तक ये रपटा नहीं बना, कृपया इसका ध्यान दें। हीराला जो नदी पर रपटा नहीं बनो तुम्हें परेशानी का हो जाता है? जहाँ से हमें बहुत तरह की परेशानी है। बच्चा लोग हैं तो पढ़ने के लिखने के लाने परेशान हो, स्कूल नहीं जा पाते। दूसरी बात जाएगी कि मजदूरी के लिए नहीं निकल पाती। अच्छा, तो नदी के बाद तरफ डेरा पे निवास है आपका? है रोज कहाँ से खाना पीना की व्यवस्था? खाना पीना की व्यवस्था ऐसा है कि ट्यूब से ला के निकल ट्यूब से आ रहे हैं। अच्छा, और रपटा में घोषणा हुई थी तब से